الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تبارك وتعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم رأس الحكمة مخافة الله وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يقول الله تبارك وتعالى ألا إنكم جعلتم نسبا وجعلت نسبي وقلتم إن فلان ابن فلان خير من فلان ابن فلان وجعلت أكرمكم أتقاكم اليوم أضع نسبكم وأرفع نسبي أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم وقال تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بزرگان ملت عزیزان محترم اللہ جل شانہ وعم نوالہ کا بھی انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور آج رمضان المبارک جیسے بابرکت مہینے پر ہم کو گواہ بنایا اور اس مہینے کو ہم پر سایہ فگن فرمایا. محترم بزرگوں اور دوستو، دنیا میں انسان الگ الگ حیثیتوں سے عزت حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، مگر اللہ تبارک و تعالی نے عزت اور سربلندی کے لیے صرف ایک ہی اصول بیان فرمایا اور اس کو صاف ارشاد فرما دیا کہ تم جب تک اللہ تبارک و تعالی سے ڈرتے رہو گے اور اللہ کے منشا کے مطابق اپنی زندگی گزارتے رہو گے اور اس کی نامرضیات سے پرہیز کرتے ہوئے اپنے زندگی کے سفر کو طے کرتے رہو گے، تو یقیناً تمہیں دنیا میں بھی عزت ملے گی اور آخرت میں بھی تم سرخرو رہو گے. اس کے علاوہ تم ساری دنیا کی حکومت اختیار کر لو،
और दुनिया भर की दौलत भी तुम्हें मिल जाए और हर तरह के मनसब और सल्तनतें तुम्हें हासिल हो जाए, तब भी तुम न अल्लाह की नज़र में इज़्ज़त वाले बन सकते हो न अल्लाह के बंदों की नज़र में तुम्हें इज़्ज़त होगी। आज मुसलमान बिलखुसूस अल्लाह तबारक व ताला से डरना छोड़ दिया। मुसलमान ईमान लाने के बावजूद अपनी मनचाही ज़िंदगी को गुजारता हुआ आखिरत की तरफ बढ़ रहा है। ऐसे में अल्लाह तबारक व ताला ने एक बाबरकत महीना हम पर लाया। इस महीने को लाने का मकसद क्या है, क्यों अल्लाह तबारक व ताला इस महीने को हम पर लाता है, इससे अल्लाह तबारक व ताला की चाहत क्या है। अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदे के बारे में सिर्फ यही मंशा रखता है कि उसने हर पैदा होने वाले बंदे को मुसलमान पैदा किया है। मुसलमान की फितरत पर इंसान को अल्लाह ने पैदा किया, अब फिर वो चाहता भी यही है कि ऐ बंदे, मैं जिस हालत में तुझे पैदा किया हूँ, तू जब मेरे पास लौट कर आने लगे तो तू इसी हाल में लौट कर आ, यानी तू मुसलमान बनकर मेरे पास हाजिर हो। मगर इंसान जब दुनिया में आया, नफ्स के ख्वाहिशात को देखने लगा और दुनिया की ज़ेब व ज़ीनत को उसने देखा, तो उसको दुनिया की रंग और उसकी रौनकें अच्छी मालूम होने लगी, फिर अपने मौला को भूल गया, जिसने पैदा किया उसी के बारे में बेवफा हो गया, जिसकी नेमतें लेकर ये ज़िंदगी गुजार रहा है उसी परवरदिगार के नाफरमानियों पर तुला हुआ। अल्लाह तबारक व ताला ने फिर फजल फरमाया और मुकद्दस रातें इस पर लाया और मुकद्दस दिन इस इंसान पर लाया, ताकि ये बंदा अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में किसी न किसी मौके पर लौट जाए। कुरान करीम की जिस आया करीमा की तिलावत का शरफ हासिल किया गया, हक़ तआला का मंशा है, ऐ ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इत्तकुल्लाह, डरो अल्लाह से। डरने का मतलब क्या है, उन कामों से अपने आप को बचा के रखो जिससे अल्लाह ताला नाराज़ होता है। जो चीज़ अल्लाह को पसंद नहीं है उसको अपने ज़िंदगी में आने ना दो। फिर आगे फरमाया, हक़ तुकातिही, डरो तो ऐसा डरो कि डरने का हक़ अदा करो। जिस तरह से डरना अल्लाह तबारक व ताला को पसंद है उस तरह से डरो। वला तमूतुन इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, और तुम इस हाल में मरो जब तुम्हारी मौत आए तो तुम ईमान वाले रहो, तुम अल्लाह के फरमा बरदार रहो। इस आयत को जो आखिर के जुमले से ताल्लुक़ है वो काबिल गौर है। अल्लाह ताला जो फरमा रहा है कि तुम अल्लाह से डरो और तख्वा इख्तियार करो और उसका हक़ अदा करो, ये दो बातें एक अलग सब्जेक्ट की तरफ इशारा कर रही है। और आगे की जो बात आ रही है कि तुम मरो तो ईमान वाले होकर मरो, मुसलमान होकर मरो, ये फिर दूसरा मज़मून नज़र आ रहा है। तक़वा इख्तियार करो और उसका हक़ अदा करो, ये तो दुनियावी ज़िंदगी गुजारने के बारे में अल्लाह कह रहा है कि तुम दुनिया की ज़िंदगी गुजार रहे हो तो अल्लाह से डरते हुए, उसके नामर्ज़ियात से परहेज़ करते हुए गुजारो। और जब ये मज़मून हुआ तो फिर मौत के बारे में कह रहा है कि तुम जब मरो तो ईमान की मौत मरो, मुसलमान होकर मरो। एक तो दुनिया की ज़िंदगी के बारे में है, फिर मौत के बारे में मज़मून दूसरी तरफ क्यों चला गया, हालांकि ये एक ही आयत के दो जुमले हैं। और कुरान करीम का उसलूब और अंदाज़ ये है कि एक ही आयत में आजू बाजू जो कलिमात है उसका मज़मून एक सा होता है, दो के मज़मून दो के सब्जेक्ट अलग नहीं होते। तो मतलब ये हुआ कि तक़वा इख्तियार करते हुए अल्लाह से डरते हुए जो ज़िंदगी गुजारने का हुक्म है
उसका ताल्लुक तुम्हारे खातिमा बिल खैर होने पर है। तुम अगर अल्लाह से डरते हुए ज़िंदगी गुजारोगे तो ये तुम्हारे लिए ऐसी ही ज़िंदगी गुजारने वाला ईमान पर मर सकता है। ये अल्लाह तबारक व ताला बतलाना चाहता है, अरे वो बंदे तू अगर ईमान पर अपना खातिमा चाहता है, अपनी आखिरत को संवारना चाहता है, अपनी कब्र की मंजिल को उजागर करना चाहता है और मेरे पास वैसे ही आना चाहता है जैसे मैंने तुझे दुनिया में सही सलामत भेजा था, अगर ये चाहता है तो फिर वो ज़िंदगी गुजार जो मेरे मंशा की है, वो ज़िंदगी गुजार जो मैं चाहता हूँ, वो तरीक़े छोड़ दे जिससे मैं पसंद नहीं करता। अल्लाह तबारक व ताला तख्वे के ज़िंदगी को बुनियाद बनाया और इसी तख्वे की ज़िंदगी को अल्लाह तबारक व ताला ईमान पर मरने का सबब करार दिया है। कोई ऐसा नहीं हो सकता कि सारी ज़िंदगी मन चाही नफ्स चाही गुजार ले और वक्त आखिर कलिमा पढ़ के मरना चाहे, ये बिल्कुल नहीं हो सकता। जो शख्स ज़िंदगी में अल्लाह से डरता है, जो अल्लाह तबारक व ताला को राज़ी करने वाले आमाल करता है, जो ज़िंदगी के हर कदम पर यह सोचता है कि मेरे इस काम से अल्लाह ताला राज़ी है या नाराज़ है, वही शख्स वक्त आखिर कलिमा पढ़ के मर सकता है। ये कुरान करीम का दावा है। अल्लाह तबारक व ताला का एहसान तो देखिए, इस महीने को लाया और एक महीने के लिए तक़वे की ट्रेनिंग करा रहा है। क्या बंदे तो अल्लाह तबारक व ताला से डरने का उसूल इख्तियार कर और अपने अंदर एक मिजाज और आदत पैदा कर ले ताकि तू पूरा साल अल्लाह तबारक व ताला से डरते हुए ज़िंदगी गुजार सके। इस महीने का खुलासा यह है, इससे पता ये चला कि इस महीने का सही हक जो शख्स अदा करता है वो यकीनन ईमान की हालत में मरता है। उसको अल्लाह तबारक व ताला मुसलमान की हालत में अपने पास बुलाता है। आज जो आफतें मुसलमानों पर है, जो दुनियावी और दीनी घरेलू और बैरूनी जो कुछ तकलीफें हैं, इस सब का नतीजा यह है कि इसने तक्वे को छोड़ दिया। क्या बात है, अल्लाह ताला ईमान वालों को हुक्म दे रहा है, तुम ईमान लाए हो, सिर्फ अपने आप को मैं मुसलमान हूँ, मैं ईमान लाया हूँ, मैं कलीमा पढ़ा हूँ ये कहना काफ़ी नहीं है, ज़िंदगी भी उस ईमान के बराबर गुजारना है। ईमान वालों को जब कह रहा है तो फिर बाद में ये कहने की ज़रूरत क्या है, जब हम ईमान वाले हैं तो फिर यही बात काफ़ी होना था, फिर तक़वे की तरफ अल्लाह क्यों बुला रहा है। आज कौन है अल्लाह से डरने वाला? क्या हमारी निगाह अल्लाह तबारक व ताला से डरने वाली है? क्या हमारे कान अल्लाह तबारक व ताला से डरने वाले हैं? अरे रोज़े की हालत में तो हम तक़वे का इतना ढोंग रचाते हैं, ज़रा सा जंडू बाम भी लगाना है तो सोचते हैं कि इससे रोज़ा रहता है या जाता है, मालूम हो जाए हाँ इससे रोज़ा ख़राब हो जाएगा तो उसको हम छोड़ देते हैं, कोई काम इख्तियार नहीं करते। ये भी तो मसला पूछते हैं कि थूक जमा हो जाए और निकल जाए तो क्या रोज़ा टूट जाएगा? अरे इतना गौर करने वाला मुसलमान, रोज़े की हालत में इतना लिहाज रखने वाला मुसलमान, अपने पेट में किसी चीज़ को जाने से रोकने वाला, अपनी आंखों में गैर महरम को जाने के लिए इजाज़त कैसे दे दिया, अपने कानों में गैर महरम की आवाज़ को जाना गवारा कैसे कर लिया, अपने दिल में गैर की सोच और बुरी सोच के लिए कैसा उसने अपने आप को मनवा लिया, ये कैसे हो सकता है? जब डर रहा है तो हर एतबार से डरे। कुरान यही कह रहा है कि तुम अल्लाह से डरो तो डरने का हक अदा करो, जैसा डरना है वैसा डरो। एक मकाम पर तो डर रहा है, दूसरे मकाम पर डर नहीं रहा है। जुमा तो पढ़ रहे हैं, अरे जुमा को जो परवरदिगार बुला रहा है, पांचों वक्त नमाज के लिए वही परवरदिगार बुला रहा है। जुमा को बुलाने वाला कोई और पांच वक्त नमाज के लिए बुलाने वाला कोई और नहीं है। जिस वक्त हम कुल्ली भी करते हैं हालत रोज़ा में, तो उस कुल्ली करने हुए किए हुए पानी के घुंट को हलक से नीचे उतरने नहीं देते। कौन देख रहा था उस वक्त, किसके देखने का एहसास था, किसके नाराज़गी का डर था उस वक्त जो हम महसूस किए और एक खतरा भी हलक से नीचे उतारने नहीं दिए। मगर जब दीगर मसाइल आ गए, बाहर निकले तो आंख आवारा, हमारी कमाई आवारा, न हलाल का ख्याल है न हराम की तमीज़ है।
ये कौन से तख्वे का हक हमने अदा किया? तख्वे का हक अदा करो, जैसा डरना है वैसा डरो। इसका मतलब यह है कि ऐ बंदे, डरना है हर मकाम पर डर। जब तू एक मकाम पर अल्लाह तबारक व तआला के डर को अपने सीने में महसूस कर रहा है, तो फिर दूसरे मकाम पर आके अल्लाह ताला के देखने का ख्याल कैसे तेरे अंदर से निकल गया। हक अदा करो, हर जगह यही मकाम रखो। तो हमने अल्लाह से डरना छोड़ दिया। अगर ये रमज़ान मुबारक ऐसे ही चला जाए और अल्लाह तबारक व तआला का डर हमारे अंदर ना आए, उसके मंशा के मुताबिक ज़िंदगी बसर नेक बसर करने का हमारे अंदर कोई ख़ास रवैया ना आए, तो फिर इस महीने का आने का यकीनन कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। मगर अल्लाह तबारक व तआला के ऐसे बंदे भी है जिनसे तारीख भी भरी पड़ी है, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत कुछ दीन में नवाजा था, उसके बावजूद भी उनके डरने का आलम यह था कि अल्लाहु अकबर कबीरा अंदाज़ा नहीं कर सकते। हज़रत सय्यदना इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के पास एक बूढ़ी खातून पर्दे में आती है और मसला दरियाफ़्त फरमाती है कि ऐ इमाम, मुझे एक मसला पूछना है। क्या ज़माना था, मुसलमान सिर्फ इसी से बुलंदी हासिल कर सकता है, इसके दुनिया में भी सुकून इसी से है। आके सवाल करती है कि ऐ इमाम, इमाम मैं सूत काट कर और उसकी डोरियां बनाकर बाजार में बेचती हूँ, उससे अपना गुजर बसर करती हूँ। एक रात का वक़्त था, मैं चराग की रोशनी में बैठकर सूत बना रही थी। जिस तरह से पहले लोग सूत काटते थे, उससे कपड़ा वगैरह बुनते थे, चरखा जो होता है, चरखा मैं चला रही थी चराग के रोशनी में, तो बहुत आहिस्ता चल रहा था क्योंकि चराग की रोशनी बहुत थोड़ी होती है। उसी असना में बादशाह का एक लश्कर सामने से गुजरा और उस लश्कर के सिपाहियों के हाथ में कंदीलें थी, शमे थी, उससे रोशनी बढ़ गई तो मेरा ये चरखा कुछ ज़्यादा तेज़ी से चलने लगा। चराग में जब तक मैं चरखा फिरा रही थी, आहिस्ता फिर रहा था, बादशाह के लश्कर के जाने की देर थी, उनके पास सिपाहियों के हाथों में जो किंदीरे थीं, जो शमे थी, जो उनके पास रोशनी के सामान थे, उससे मेरा मुझे रोशनी ज़्यादा मिल गई, मैं चरखा खुद ब खुद ज़्यादा फिराने लगी। क्या ये मेरे लिए जायज़ है या नहीं है? बादशाह के सिपाही जो रोशनियाँ लेकर जा रहे थे, उनकी रोशनी में जो मैं चरखा तेज़ी से फिराई हूँ, उस दौरान जो मैंने कपड़े को बुना है, क्या ये बेचकर मैं आप बाजार से कमाई हासिल करके खा सकती हूँ? क्या तख्वा था, ये सुनना था इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह चीख मार के बेहोश हो जाते हैं। वो माई बेदार करती है कि हज़रत, मैं तो आपसे मसला पूछी और आपका ये हाल है, तो आपने पूछा कि ऐ माई पहले तू ये बता कि तू कौन है। ये ज़माना है और तख्वे का ये आलम है, यहाँ तो कोई हराम का मसला ही नहीं है, क्योंकि वो रोशनियाँ जो बादशाह के सिपाही लेकर जा रहे थे, वो चुरा कर नहीं लाई थी, बल्कि सड़क से गुजर रहे थे, रोशनी खुद ब खुद आ गई। किसी की रोशनी से फ़ायदा उठाना, इस तरह से कोई सामने वाले को नुकसान भी नहीं हुआ, बादशाह के कोई ख़जाने में कमी भी नहीं आई। ये माई अगर चरखा तेज़ उस वक्त न फिराती, तब भी उनको नुकसान नहीं होता था। मगर सवाल उसके बावजूद ये कर रही है, ये रोशनी मेरी नहीं थी, चराग तो मेरा था, चराग के अंदर तेल तो मेरा था, मगर ये रोशनी जो बादशाह के सिपाही लेकर जा रहे थे, उसमें जो तेल जल रहा था, वो तो तेल मेरा नहीं था। क्या मेरे लिए जायज़ है या नहीं है, हलाल है या नहीं है? ये बात इस बात ने हैरत में डाल दिया और पहले ये पूछने लगे, बताते तू कौन है? तो वो खातून कहने लगी, मैं बिशर बिन हारिस अल हाफी रहमतुल्लाह अलैह की बहन हूँ, बिशर हाफी की बहन हूँ, वो अल्लाह वाला जो सारी ज़िंदगी एक अल्लाह के नाम को लेकर अपनी ज़िंदगी को बदल दिया। एक अल्लाह तबारक व तआला का नाम क्या उन्हें मिल गया, अपनी ज़िंदगी को तब्दील कर दिया। आज पांचों वक्त अल्लाह का नाम सुनते हैं, मगर हमारे दिल और दिमाग पर कोई असर नहीं है। क्या हो गया मुसलमान को, ईमान की चिंगारी कहीं ऐसे ना हो कि वो पूरे के पूरे बुझ गई हो।
वो ऐसे बशर बिशर बिन हारिस की बहन वो कह रही है, तो आपने कहा इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाहि अलैह ने, ऐ माई जब तेरे अंदर इस बात का ख्याल आ गया तो दूसरे लोगों के लिए तो जायज़ है मगर तेरे लिए जायज़ नहीं है। हमने तो हज़ारों के लोगों के माल को हड़प कर लिया, लोगों के ज़मीनात को हड़प कर लिया, वहाँ तो रोशनी को लेने के बाद ख्याल आ रहा है। कभी किसी आलिम से हमने मसला पूछा ये जायज़ है या नाजायज़ है? अब तो ये सोचने लगते हैं भाई बोलेंगे तो शायद कहीं मसला हराम का निकल ना आ जाए, इसलिए जो वैसे ही चलाएंगे। और बाद लोग इस खुशफहमी में हैं कि अल्लाह ताला अगर पूछेगा तो ये बता देंगे कि अल्लाह हमें मालूम नहीं था, अगर मालूम होता तो हम उससे बच जाते थे। ये भी एक बहाना लेकर बाज लोग बैठे हुए हैं। अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन जाहिल को दोहरा आज़ाब देगा, तू जाना क्यों नहीं? जानना भी एक अल्लाह का हुक्म था, जान कर उसके मुताबिक करना भी एक हुक्म था। जाना क्यों नहीं और करा क्यों नहीं? दो सज़ाएँ उसको मिलेंगी, एक दीन ही हमको नहीं मालूम, एक नमाज का तरीक़ा ही नहीं मालूम, बाकी सारी दुनिया मालूम है। बड़े बड़े ओहदे संभालना हमें मालूम है, बाजार सारा मालूम है, कौन सी चीज़ सस्ती कहाँ मिलती है मालूम है, ऑफिस और दफ्तर को मेंटेन कैसा करना सब कुछ मालूम है। अगर मुसलमान को मालूम नहीं है तो उसका परवरदिगार मालूम नहीं, अगर मुसलमान को मालूम नहीं है तो उसके परवरदिगार की मर्जी क्या है ये मालूम करना उसको ज़रूरी नहीं है, ये उसको मालूम नहीं है, बाकी सब मालूम है। एक दिन आने वाला है दोस्त, मौत बरहक है, कब्र बरहक है, हशर बरहक है, मौला के बारगाह में सूरत दिखाना बरहक है, वरना फिर क्यों मस्जिद में आए हैं, फिर क्यों हम मुसलमान बने हैं यही अकीदा रखने के बाद कि हम आखिरत में अल्लाह ताला को मुंह दिखाना है। जब अल्लाह ताला पूछेगा क्या बंदे जिस वक्त तू किसी गैर महरम को देख रहा था, जिस वक्त तू झूठ बोल रहा था, जिस वक्त तू गीबत कह रहा था या सुन रहा था, जिस वक्त किसी का माल तू नाजायज तरीके से ले रहा था, बता के तैयार तेरे अकीदे में उस वक्त मैं देख रहा था या मैं अंधा था? कोई नहीं मानता कि अल्लाह तबारक व तआला अंधा है, वो उससे पाक है, मगर अकीदा तो जुबानी ये है मगर खल्ब हमारा क्या कह रहा है? जब तन्हाई में होते हैं तो हमारा दिल क्या कह रहा है? तख्वा तो ये था, वो लोग जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने बख्शिश का परवाना दे दिया वो हमेशा डरते थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने कुर्बान जाए उस ज़ात पर अनगिनत मौक़ों पर हुज़ूर ने फरमाया अबू बकर फिल जन्ना, मेरी सारी उम्मत का ईमान एक तरफ, अबू बकर का ईमान एक तरफ। एक दिन तीन दिन का फाखा हो गया था, तीसरा दिन था, आपको बैठा भी नहीं जा रहा था, बैठना भी मुश्किल था। आपके गुलाम ने इस मंजर को देखा तो कहीं से वो दूध का एक प्याला लेकर हाजिर हुआ और कहने लगा खलीफतुल मुस्लिमीन आप ये पी लीजिए। भूख की हालत थी, आपने फौरन उस प्याले को मुंह को लगाया और दूध पी गए। उसके बाद पूछने लगा तू तो गुलाम है, तेरे पास तो पैसा नहीं है, ये दूध कहाँ से लाया तू? तो उसने कहा बाज़ रिवायात में है कि हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पहले ही पूछ लिया कि ये दूध कहाँ से लाया है। तो गुलाम ने कहा आप पहले पी तो लीजिए, मैं उसके बारे में तफसील बताऊँगा, आपके फाके और उसकी तकलीफ मुझसे देखा नहीं जाता। आप जब पी गए तो फिर कहने लगा मैं ज़माने जाहिलियत में जब मुसलमान नहीं हुआ था झाड़ फूंक करता था, मंत्र पढ़ता था, शिरकिया कलिमात होते थे वो मंत्र पढ़ता था, वो मंत्र पढ़ने के इवज़ में जिसको कुछ इफाका हुआ उसकी उजरत मुझे आज उसने दी है, वो पैसे मेरे पास थे, उन पैसों से मैं दूध खरीद कर लाया हूँ। ये सुनना था हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने हलक हलक में उंगली मारते हैं और उस सारे दूध को बाहर निकालते हैं खै करके, और इतना निकालते हैं सारे सहाबा जमा हो गए, माँ असर सहाबा घेर लिए और जमा हो गए और कहने लगे ऐ खलीफतुल मुस्लिमीन क्यों अपने आप पर इतना जुल्म कर रहे हो, क्यों अपनी जान को इतनी तकलीफ में डाल रहे हो? तो आपने फरमाया ये झाड़ ज़माने जाहिलियत में कमाया हुआ पैसा है, ये हराम ये हलाल नहीं है, इस दूध को अगर मैं अपने जिस्म में रखूँगा इस दूध का जो भी खून का ख़तरा बनेगा, उससे खून का जो भी हिस्सा बनेगा, फिर उससे गोश्त बनेगा, तो उस जिस्म को लेकर मैं अल्लाह की बारगाह में किस सूरत से हाजिर होऊंगा? याद रखो जिस जिस्म के अंदर जिस जिस्म के हिस्से को हराम से ताल्लुक है वो नापाक है, और हराम और नापाक को जन्नत में कोई मकाम नहीं है।
जन्नत पाकीज़ा मकाम है और पाकीज़ा लोग रहने की जगह है। जिसके जिस्म में कोई हराम हिस्सा है, जब तक उस हिस्से को जहन्नम की आग नहीं जला देती, फिर उस जिस्म को जन्नत में नहीं भेजा जाएगा, उसके बाद ही उसको भेजा जाएगा। आप हज़रत सिद्दीक़ अकबर फरमाते हैं, आप बारहा अपने हलक में उंगली मारने लगे, यहाँ तक कि खून निकलने लगा। पहले तो पेट में कुछ नहीं था, सहाबा किराम आपको रोकने लगे तो आपने कहा, अगर एक भी खतरा दूध का मेरे जान से भी लगा हुआ है तो मैं उसको भी बाहर निकालने तक चैन नहीं लूंगा। कौन सा तकवा है? वो रमजान का महीना नहीं था, उन्हें कौन सी चीज तड़पा रही थी? अरे ये तो वो है जिनके बारे में हुजूर ने फरमाया, ये जन्नती है, ये जन्नती है, ये जन्नती है, और सबसे पहले जन्नत में जाएंगे। मेरी सारी उम्मत का ईमान एक तरफ, इस शख्स का ईमान, अबू बकर सिद्दीक का ईमान एक तरफ, और तख्वे का आलम यह है। ये कहना, ये कह सकते थे कि मैं ये खा लिया, ये पी गया तो क्या हुआ, मैं तो जन्नत में जाने वाला हूँ, सर्टिफिकेट मिली है मोहम्मद रसूलुल्लाह से, ये कह सकते थे। इसीलिए तो ये लोग जन्नत के हकदार हुए, क्योंकि इनके पास अल्लाह का डर था। एक एक सहाबी का तज़किरा उठाकर देखें, एक एक सहाबी का तज़किरा उठाकर देखें। हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे खिलाफत है। मारे गनीमत ईरान से जब माल आया तो उसमें कुछ औरतों के ज़ेब व ज़ीनत के लिए, औरतों की जो है आरस्तगी के लिए कुछ पाउडर, पाउडर के जैसा कोई चीज़ या खुशबू आ गई वहाँ से। तो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सहाबा को कहा कि ये आपस में तकसीम कर दो, तुम तकसीम कर दो, माल तो अपने हाथों से तकसीम किए, जानवर वगैरह अपने हाथ से तकसीम किए, वो जो खुशबू आ गई थी उस खुशबू के बारे में फरमाया, सहाबा से कहा कि तुम तकसीम कर लो, ये मैं तकसीम नहीं करूँगा। तो सहाबा इकराम ने हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़ौजा को दे दिया, कहा कि ये तो औरतों की चीज़ है, लिहाजा औरतों में आप ही तकसीम कर दे। बात आई गई शाम, जब हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर तशरीफ़ लाए तो घर में एक खुशबू महसूस हो रही है, घर में एक खुशबू महसूस हो रही है। तो बीवी से पूछा कि यह खुशबू कहाँ से आ रही है? कहा अमीरुल मोमिनीन, वो जो खुशबू औरतों के ज़ेब व ज़ीनत के लिए माल गनीमत में आई थी, सहाबा इकराम ने मुझे औरतों में तकसीम करने के लिए वो ज़िम्मा सौंपा था, मैंने उसको तकसीम की। तो उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जलाल में आ गए और पूछने लगे, अगर तुमने तकसीम कर दिया है तो ये वो तुम्हारे पास हमारे घर में क्यों है? तो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़ौजा बीवी कहने लगी, अमीरुल मोमिनीन अल्लाह की कसम, उस ज़ात की कसम जिस पर हमने ईमान लाया है, मैंने आपके गैरत को सामने रखा, आपका मिजाज मुझे मालूम था, इसलिए मैंने उस खुशबू में से कुछ भी अपने लिए और अपने बच्चों के लिए उठाकर नहीं रखा, मैंने सब कुछ तकसीम कर दिया। हज़रत उमर और जलाल में आ गए और कहने लगे, खुशबू क्यों आ रही है घर में फिर? अगर तकसीम कर दिया तुम्हारे पास तो ये तो खुशबू क्यों आ गई? कहा कि अमीरुल मोमिनीन, वो जो लोगों में तकसीम करते करते उंगलियों को, हाथ को थोड़ा सा लग गया था, उसकी खुशबू आ रही है। हज़रत उमर ने फरमाया, या तो उस खुशबू को मेरे घर के बाहर निकाल दो, या जब तक वो खुशबू घर के बाहर न निकल जाए तुम मेरे घर में रह नहीं सकती। उस खुशबू को सूंघ कर मैं क्या करूँ अल्लाह के बारगाह में? अगर अल्लाह ताला पूछे कि आए उमर, ये तेरे तुम आले गनीमत में से उस खुशबू को कैसे हासिल किया? तुम अमीरुल मोमिनीन थे, तुम ईमान वालों का हक देने वाले थे, उस हक को तुमने कैसे ले लिया? क्या और हमारा हाल क्या है? किसी की चीज बगैर इजाजत के ले लेने में झिझक नहीं, किसी को जैसे चाहे हमारी जिंदगी गुजर। ये डर का आलम देखिए, जहां पर पूछा नहीं जाता वहां पर भी डर रहे हैं। बीवी पहले से कह रही है कि मैंने उसमें से कुछ नहीं लिया, सिर्फ हाथों को लग गया था, उस पर भी पकड़ कर रहे हैं कि हाथों को कैसे लग गया तुम्हारे? यही बाइसीरी अल्लाह ताला ने फरमाया, ईमान लाना है तो ऐसा ईमान लाओ, वअल्ज़महुम कलिमत तक्वा वकानु हक बिहा। अरे ये वो बरगुजीदा हस्तियां थी, हमने इनके जात से तकवे को ऐसा जोड़ दिया कि ना ये तकवे से अलग हो सकते हैं ना तकवा इनसे अलग हो सकता है।
ये वो ذات تھے, ये وہ ہے جو بخشے بخشائے گئے ہیں. اس کے باوجود یہ حال ہے کہ اپنے زندگی میں اتنا پھونک پھونک کر قدم رکھتے ہیں کہ مولا کہیں ناراض نہ ہو جائے. آخرت کی بات آتی, اللہ کے ڈر کا ان کے سامنے تذکرہ ہوتا تو ان کا حال ہی الگ ہو جاتا تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت ہے. ایک بیوہ خاتون تھی, اس کے پاس ایک دودھ دینے والی بکری تھی. چند اوباش آوارہ قسم کے لڑکوں نے, نوجوان چھوکروں نے اس بکری کو چرا لیا اور وہ اس بکری کو ذبح کر کے اپنے عیاشی کا ذریعہ بنا لیے, اپنے لیے کھانے کا انتظام کر لیے. جب اس خاتون کو اطلاع ہوئی کہ اس کی بکری اس طرح سے ذبح کر دی گئی ہے, اس کو لوگوں نے لے لیا ہے, تو وہ سیدھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر آتی ہے اور پوچھتی ہے تو خبر ہوتی ہے کہ امیر المومنین ابھی مدینے میں نہیں ہیں اور باہر ہیں, شام تک آئیں گے وہ. تو اس نے مائی نے پوچھ لیا, مجھے اتنا بتا دو کہ عمر کس راستے سے آتے ہیں. بتا دیا کہ فلاں راستے سے مدینے میں داخل ہوں گے. اس راستے پر بیٹھ گئی. ایک چھوٹا سا لکڑی کا پل تھا جس پر گزرتے ہوئے مدینے میں داخل ہوتے تھے, اس پل کے پاس بیٹھ گئی. جب رات کا وقت ہوا اور رات بہت چڑھ گئی, 10-11 بج گئے تھے تقریباً, یہ وقت تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے میں داخل ہوتے ہیں. وہ مائی وہیں کھڑی ہوئی ہے, اس نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قافلے کو روک لیا. قافلے کے سامنے جو صحابی تھے ان سے کہا کہ مجھے عمر سے بات کرنا ہے, مجھے اجازت دو, میں جا کر امیر المومنین سے بات کروں گی. تو انہوں نے کہا کہ اس وقت حضرت عمر بات کرنے کی حال میں نہیں ہے, وہ بہت تھکے ہوئے ہیں. اس طرح کی بحثیں ہو رہی تھی اور وہ آواز حضرت عمر تک پہنچی تو آپ نے فرمایا کیا بات ہے, کون تم سے بات کر رہا ہے, میرے پاس بھیجو. وہ مائی پھر حضرت عمر کے پاس گئی, حضرت عمر سے یہ سارا واقعہ شکایت بیان کی کہ میری ایک ہی بکری تھی, میں بیوہ ہوں, میرے چھوٹے سے بچے ہیں اور فاقے میں ہیں, اس کو لوگوں نے میرے ساتھ ظلم کیا اور اس بکری کو چھین لیا اور انہوں نے اس کو کھا لیا, لہذا میرے ساتھ انصاف کیا جائے. حضرت عمر کہنے لگے, اے مائی, میں صبح سے سفر میں ہوں اور دیگر ممالک کا دورہ کر کے آ رہا ہوں, میں وہاں کے حالات دیکھ کر آ رہا ہوں, مجھے اب چھوڑ دے, صبح سویرے فجر کے وقت آ جا, میں تیرا فیصلہ کر دوں گا. اس مائی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اونٹنی کی نکیل کو پکڑتی ہے اور کہتی ہے کہ اے عمر, اگر تو صبح میں فیصلہ کرے گا تو رات میں میں اپنے بچوں کو کیا جواب دوں, وہ تو بھوکے انتظار کر رہے ہیں کہ میری ہماری بیوہ ماں ہمارے لیے دودھ لائے گی یا کھانے کا انتظام کرے گی, میں ان کو کیا صورت بتاؤں, کیا بچوں کو بھی یہ کہوں کہ عمر صبح فیصلہ کرنے والا ہے, اب فیصلہ نہیں کرے گا. یہ کہا حضرت عمر خاموش رہ گئے. پھر وہ مائی کہنے لگی, اے عمر, اگر انصاف کرنا ہے اور میرا حق دلوانا ہے تو اسی لکڑی کے پل پر دلوا دے, ورنہ میں صبح کو نہیں آؤں گی, قیامت کے دن پل سی رات پر آ کر تیرا فیصلہ حاصل کروں گی. یہاں سے فیصلہ دو گے یا وہاں سے فیصلہ دو گے, تیار ہو جاؤ. یہ کہنا تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دھڑام سے اونٹنی سے نیچے گر پڑے. لوگ آ کر سنبھالنے لگے اور کہنے لگے, آئے وہ امیر المومنین کیا ہو گیا, آپ کیوں گر پڑے؟ کہا کہ مجھے پل سی رات کا خیال آ گیا, وہاں سے گرنے کا انجام کیا ہوگا اس وقت معلوم ہوگا, آج اونٹنی سے گرا تو سب پر رحم آ گیا. اے وہ لوگوں جو مجھے اونٹنی سے گرتے ہوئے رحم کر رہے ہو, مجھے پل سی رات پر گرنے کے وقت بھی رحم کر سکتے ہو, وہاں پر کون مجھے بچائے گا؟ یہ کہا اور حضرت عمر اسی وقت جنگل کی طرف نکلے اور اس کا فیصلہ کیے. ساری رات گزر گئی اور اس مائی سے کہنے لگے, اے مائی, کیا تجھے تیرا حق مل گیا؟ اس نے کہا, ہاں, میرا حق مجھے مل گیا. اس وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چین آیا. یہ تقویٰ, اللہ کا ڈر جو دلایا جا رہا ہے, یہ ان لوگوں کے دلوں میں اس طرح سے تھا, وہ گر پڑتے تھے, لرز جاتے تھے, تڑپ جاتے تھے. ان کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان اور تقویٰ کو اس طرح سے کوٹ کوٹ کر بھر دیا تھا. آج کیا ہو گیا مسلمان کو؟ مسلمان وہی ہوتا ہے جو گناہ کے وقت اللہ سے ڈرے, ورنہ وہ مسلمان نہیں ہے.
कुरान के रूह से वो मुसलमान नहीं है, उसको इज्जत भी नहीं है। साफ बतला दिया, ऐ वो लोगों तो अपने खानदान पे अकड़ना छोड़ दो, अपने मजहब अपने मनसब पर अकड़ना छोड़ दो, अपने माल पर अकड़ना छोड़ दो। ना तुम्हारा माल तुम्हें इज्जत दे सकेगा, ना तुम्हारी दौलत इज्जत देगी, ना तुम्हारा मनसब तुम्हें इज्जत देगा, ना तुम्हारा आला खानदान होना तुम्हें इज्जत देगा। इन अकरमकुम इंदल्लाह अत्काकुम, अगर तुम्हारे अंदर अल्लाह का डर है तुम्हें कोई जलील नहीं कर सकता। यह कुरान की गारंटी है जिस पर ईमान हमने लाया और जिसको पढ़ने के बाद सदकल्लाहुल अजीम हम कहते हैं। वो कुरान ये कह रहा है, कहां है ईमान वाला? सारे मुसलमानों को आज मारा जा रहा है, मुसलमान की इज्जत क्यों नहीं है? मुसलमान ने इज्जत का जो फार्मूला कुरान से लेना था उसने वहां से छोड़ दिया और मौत के बारे में बैठे हुए, आज नहीं कल मरूंगा, अभी तो 10 साल मुझे जीना है, हालांकि वाकयात देख रहे हैं आन की आन में मौत आ गई। चल रहा था गिरकर मर गया, ठहरा हुआ था बैठने की फुर्सत मिली नहीं मिली, बैठा हुआ था लेटने की भी फुर्सत नहीं मिली। इदा जा अजलहुम, जब आ जाए मौत का वक़्त, ला यस्ताखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून, एक लम्हे के लिए भी उसके लिए मोहलत नहीं होगी। मगर जो शख्स अल्लाह से डर कर जिंदगी गुजारता है, जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला के मर्जी को सामने रखता है, उसको अल्लाह का डर आता है, तो उसका दिल, उसके दिल का काया पलट जाता है, उसके जिंदगी के रुख बदल जाते हैं, उसके अंदाज और तेवर बदल जाते हैं। जिसके अंदर अल्लाह के डर की यह कैफियत हो, अल्लाह ताला उसको अचानक मौत कभी नहीं देता। ये कुरान की गारंटी है। वला तमूतुन इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, मौत का वक्त जब आता है, मौत का वक्त तो तय है मगर उस तयशुदा वक्त से पहले इसको इत्तला दे दी जाती है। इत्तला मिलना थोड़ी देर पहले से उसको यह बात अच्छी तरह से मालूम हो जाती है कि अब मैं थोड़ी देर में मरने वाला हूं। यह किसके लिए है? ये उसके लिए है जो जिंदगी अल्लाह के मंशा के साथ गुजारा, वक्त जिंदगी मंशा ही गुजार कर वक्त आखिर मुसलमान बनना बोल के ये समझना ये खाम ख्याली है, ये गुमराही के सिवा कुछ नहीं है। अगर ऐसी ही बात थी तो ये लोग क्यों डरते थे दोस्त? इनकी जिंदगियों में डर क्यों था? ये ऐसे क्यों परेशान हो जाते थे? इनके जिंदगी में ऐसी हैबत क्यों तारी हो जाती थी? जरा सी बात पर ये क्यों घबरा जाते थे? जरा सा किसी का हक मारने का मसला आया तो वो परेशान क्यों हो जाते थे? किसी की तरफ पलट कर भी नहीं देखते थे? एक सहाबी रसूल के दुकान पर एक खातून आती है, उसका हाथ उसको अच्छा मालूम हुआ, खूबसूरत मालूम हुआ, उन्होंने उसका हाथ पकड़ लिया। फौरन ख्याल आया, देखिए पहले गुनाह हो जाना अनजाने हालत में ये ईमान के खिलाफ नहीं है। गुनाह होने के बाद रिएक्शन क्या है? गुनाह होने के बाद अल्लाह के मंशा के खिलाफ काम कर लिए तो फौरन डर का आ जाना ये ईमान होने की अलामत है। वो सहाबी फौरन डर गया और हाथ छोड़ दिए, उसको कहा कि तुम वापस चले जाओ, मैं तुम्हें कुछ बेचने वाला नहीं हूं। ये कहकर फौरन आका है जो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में हाजिर होते हैं और कहते हैं कि या रसूलल्लाह, आज मेरे दुकान पर एक खातून खजूर खरीदने के लिए आई, मुझे उसका हाथ अच्छा मालूम हुआ, मैंने पकड़ लिया। या रसूलल्लाह, खुदारा मेरे इस हाथ को कटवा दे आप, मैं इस हाथ के साथ जहन्नम में जल नहीं सकता। हालांकि अभी सिर्फ उतना पकड़ने पर इतनी बड़ी सजा नहीं है, मगर कह रहे हैं या रसूल इस हाथ को कटवा दे या मुझे पत्थर से मार कर रजम कर दे, मैं अल्लाह की बारगाह में क्या मुंह दिखाऊं? क्या काम किए हैं? सिर्फ एक लम्हे के लिए हाथ पकड़े, फिर डर आ गया। जैसे ही बंदा डर जाता है और उस काम को छोड़ देता है, अल्लाह ताला उसी आन उसके उस गुनाह को अल्लाह ताला खत्म कर देता है। यह अल्लाह का वादा है, अल्लाह का ये वादा है, ये बतला दिया। मगर उसके बावजूद ये कह रहा है कि ये हाथ मैंने जिससे पकड़ा है उस खातून को, अब ये अल्लाह के बारगाह में कैसे मैं पेश करूंगा? डरने वाले ये सहाबी रसूल है। दोस्तों, ये महीना इसलिए हमारे सामने आया है कि हमें ईमान वाला बनाकर और ईमान वाली मौत देना चाहता है। जो शख्स अपने जिंदगी को, ये दुनिया कैसे भी गुजरेगी दोस्त, फकीर नहीं गुजर रहे हैं, खाकर भी गुजरेगी, नहीं खाकर भी गुजरेगी। वो सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु 3 दिन का फाका है, उसके बावजूद भी हराम हलाल का ख्याल है। हमारे पास 10-10, 20-20 साल का पूरा इंतजाम है, उसके बावजूद और तैयारियां दुनिया ही की है।
कब करेंगे आखिरत में तैयारी। जो सोच आती है इंसान के अंदर बदलने की और डरने की आखिरत की तैयारी की, वो फिलफौर आनी चाहिए, बाद में मोहलत नहीं होगी। जो सुधरना है फिलफौर सुधरेगा, वरना कोई मौका नहीं है। अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में एक महीना जाएगा और अल्लाह तबारक व ताला के बारगाह में गवाही देगा कि किसने मेरा हक अदा किया और किसने मेरा हक अदा नहीं किया। जिसने तक़वे को इख्तियार किया और उसका हक अदा किया, यकीनन वही अल्लाह तबारक व ताला के बारगाह में रमज़ान मुबारक का भी हक अदा करने वाला होगा। ये दुनिया कोई साथ नहीं देंगे। दुनियादारों के सामने जो ज़ाहिरी इज्जत है, मरते ही वो इज्जत निकल जाएगी। हमारे बहुत से लोग हमारे सामने इज्जत करते हैं, हमारे शर से डरने बचने के लिए इज्जत करते हैं, हकीकत में उनके दिलों में हमारी कोई इज्जत नहीं है। इज्जतें डालने वाला अल्लाह है, किसी का मकाम किसी के दिल में बिठाने वाला ये अल्लाह है। ये कुरान कह रहा है हम इज्जत देने वाले हैं। वतुइज्जु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर। ना तुम्हारे अंदर इज्जत है ना दुनिया वालों में इज्जत है। बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो नज़र आने में मामूली है मगर लोगों में उनकी बहुत कदरदानी होती है। हम बहुत से मनसब वालों को और बहुत से मिनिस्टर्स को सिर्फ उसके मनसब की वजह से अगर मैं इसको इज्जत न दूंगा तो फिर ये बिगड़ जाएगा, मुझे नुकसान देगा, ये ख्याल से इज्जत देते हैं लोगों के लिए। हुजूर ने इरशाद फरमाया व उक्रिमर रजुल मखाफत अशरही। क़ियामत के करीब, क़ियामत की अलामतों में से एक अलामत यह है कि लोग गुनाहों के बावजूद बड़े बड़े मनसब पर बैठे रहेंगे, बड़े बड़े मनसब पर फाइज रहेंगे, लोग उनके शर से बचने के लिए उनकी इज्जत करेंगे, हकीकत में उनकी इज्जत नहीं रहेगी। और जो लोग अल्लाह तबारक व ताला से डर कर ज़िंदगी गुजारते हैं, अल्लाह को राज़ी करना जिनके ज़िंदगी का मकसद होता है, उनका तो अंदाज़ अलग है। वह दुनिया के किसी भी कोने में हो उसकी इज्जत है, उसकी इज्जत है, उसको कोई बिगाड़ नहीं सकता। ये सहाबा इकराम जिनका तज़किरा आज तक हम कर रहे हैं, कौन इनके चर्चे को आम किया अल्लाह के सिवा। तो दोस्तों बड़ा मरहला हमारे सामने है, ज़िंदगी बड़ी मुख्तसर है, ये दुनिया का धोखा है, ये मुकद्दर के सिवा कुछ मिलने वाला नहीं है। आखिरत को अल्लाह ताला ने मेहनत पर और मशक्क़त पर रखा है और आसान कर दिया, कोई मुश्किल नहीं है। इंसान सिर्फ ख्वाहिश पर ये सारी ज़्यादतियाँ करता है। ये नहीं कहा कि तुम अपनी आँखों को आँखों से जो है अपने शहवत का इजाला मत करो, उसके जायज़ तरीक़े रखा है। ये नहीं कहता इस्लाम कि तुम भूखे मर जाओ, ये नहीं कहता, बल्कि जायज़ रास्ता इख्तियार करो। मज़हब इस्लाम मालदार बनने से नहीं रोकता, सहाबा इकराम में भी मालदार और गरीब थे। मज़हब इस्लाम मंशाए हक के खिलाफ होकर उससे हटकर मालदार बनने को नापसंद करता है। इस्लाम ज़्यादा खाने से और बेहतरीन उम्दा ग़िज़ाएँ खाने से नहीं रोकता, बल्कि ये रोकता है कि जो खाते हो हलाल खाओ, हलाल तरीक़ा अल्लाह के मंशा को रखते हुए तुम अपने ज़िंदगी में आराम भी रखते हो, रख सकते हो। सरकार दो आलम सल्लम ने एक मरतबा ज़िंदगी में इतना कीमती लिबास पहना था जिसकी कीमत आज के लिहाज से 25 लाख रुपए थी। सिर्फ 10 मिनट के लिए हुजूर ने पहना और ये कहकर उतार दिया कि मुझे मेरे गरीब उम्मत की याद आ रही है, मैंने मालदारों के लिए 10 मिनट के लिए पहन लिया ताकि मालदार भी मायूस ना हो जाए। मैं मालदार का भी नबी हूँ और गरीब का भी नबी हूँ, और मालदारों से मुझे उतनी कुर्बत नहीं है, मुझे गरीब उम्मत की जितनी कुर्बत और जितना ख्याल है, इसीलिए मैंने फौरन उतार दिया और उतार कर सदक़ा कर दिए हुजूर। ये भी बताया, मगर सिर्फ सामने ये होना चाहिए कि अल्लाह इससे राज़ी है या नाराज़ है। ये मुसलमान का शेवा, ये मुसलमानी और यही ईमान इंसान को, मुसलमान को दुनिया में भी कामयाब रखता है, दुनिया में भी इज्जत वाला बनाता है, आखिरत में भी इसको इसी से इज्जत है। हुजूर ने फरमाया रसुल हिकमत मखाफतुल्लाह, याद रखो सबसे बेहतरीन हिकमत और होशियारी ये है कि तुम अल्लाह से डरना सीखो। अल्लाह से डरने वाला ही सबसे ज़्यादा होशियार और हकीम है, बाकी सब बेवकूफ़ है। मैं अपनी बात को ख़त्म करते हुए अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ, अल्लाह जो कुछ कहा गया सुना गया अमल की तौफीक अता फरमा, तेरे तेरे महबूब के मंशा के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा, हमें तौबा की तौफीक अता फरमा, उस पर इस्तेखामत अता फरमा। दोनों आलम में सिवाय तेरे किसी का मोहताज ना बना। हम में जो परेशान हाल है उनकी परेशानी को दूर फरमा, जो बीमार है उन्हें सेहत अता फरमा। तुझे वास्ता है तेरे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। वो आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व